ड्राइविंग टार्ट्स में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट निखिल गंभीर। हम हैं मेट्रो वॉक में और आज हम जा रहे हैं रनवे 1 रोहिणी। मैं आज एरोप्लेन के सामने खड़ा हूं, लेकिन आज हम घूमने नहीं, खाना खाने जाएंगे रोहिणी में रनवे 1। आइए मेरे साथ, ले चलते हैं हम आपको एरोप्लेन की सैर। पूरी राइट पे मैं आज अपनी सीट पे बैठा हूँ। 25 ABC मेरा सीट नंबर है। बोर्डिंग पास भी हमें मिला है, देखिए। मैं इस वक्त हूँ एरोप्लेन के विंग्स में। आप देख सकते हैं ये मेरी विंडो है और मैं विंडो के बाहर खड़ा हूँ और यहाँ पर हम बैठ के यहाँ पर डिनर भी कर सकते हैं। और ये देखिए क्या नज़ारा है, माइंड ब्लोइंग, सुपर। क्रंची भी रोहिणी रनवे 1 की टाइमिंग है मॉर्निंग में 10:30 to 11 और ये 7 डेज ओपन है। हम आपको आज कॉकपिट पे ले चलते हैं, आइए। ये देखिए हम कॉकपिट पे बैठे हैं इस वक्त। मैं इस वक्त पायलट के कॉकपिट पे हूँ और ये मैं पायलट की कैप पहनने लगा हूँ। और मैं ये एरोप्लेन राइड करूँगा अब। ये था आज का वीडियो। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।